A big hello to Pakistan and rest of the world. आज इतवार का दिन है लाहौर के अंदर और अभी से थोड़ी देर पहले तक हमारे पीछे बहुत ज़्यादा क्रिकेट चल रही थी. Just after finishing our game, I thought to make a video और आज की वीडियो का टाइटल है What is the difference between BCCI and PCB? बिफोर कि मैं इसके ऊपर कोई वर्डिक्ट दूं या कोई कंक्लूजन लेकर आऊं, हम चलते हैं पाकिस्तान के यंगस्टर्स के पास, पाकिस्तान के ग्रास रूट क्रिकेटर्स के पास और उनसे पूछते हैं कि उनके ख्याल में पीसीबी और बीसीसीआई में क्या फर्क है. चलिए हमारे साथ. So Aslan Ali is once again on strike. So you can expect something massive. Yes, you can expect, and this is a 6 on cover. मेरे नज़दीक बेसिक जो डिफरेंस है पाकिस्तानी क्रिकेट बोर्ड और इंडिया क्रिकेट बोर्ड में, वो यही डिफरेंस है कि उनकी जो मैनेजमेंट है वो प्लेयर्स को डोमेस्टिक लेवल में बहुत अच्छा पॉलिश करती हैं. फर्स्ट मेन डिफरेंस जो है ना वो पीसीबी और बीसीसीआई में ये है कि डोमेस्टिक लेवल के ऊपर जो लड़के परफॉर्म कर रहे होते हैं, मतलब मेरिट के ऊपर उनकी सिलेक्शन नहीं होती. अगर सिलेक्शन हो भी जाती तो उनको कॉन्फिडेंस नहीं दिया जाता कि आप जो है ना मैच खेलें और परफॉर्म करें. अब लास्ट जिस तरह डोमेस्टिक में लड़के परफॉर्म कर रहे हैं तो उनकी जगह कोई नए लड़के हमारे सामने आ जाते हैं. तो बजाय ये रीज़न लगती है कि जो लड़का मेरिट पर परफॉर्म कर रहा है वो जो है ना उसको सिलेक्शन नहीं करते उसकी. तो डिफरेंस मेरे ख्याल में पीसीबी और बीसीसीआई में जो है वो ग्रास रूट लेवल का मेजर डिफरेंस है, क्योंकि बीसीसीआई जितना पैसा अपने ग्रास रूट लेवल पर इन्वेस्ट कर रहा है और जैसे कोचेस प्रोवाइड कर रहे हैं अंडर 16 अंडर 13 प्लेयर्स को, वो पाकिस्तान में उस चीज़ का तस्वुर भी नहीं किया जाता, ना उस लेवल की क्रिकेट है. तो ग्रास रूट लेवल पर जो उनके प्लेयर्स बन रहे हैं वो आकर इंटरनेशनल लेवल पर परफॉर्म कर रहे हैं. यहाँ एक दो परफॉर्मेंसेस से इंटरनेशनल खिला दिया जाता है प्लेयर और उसके ग्रूमिंग की नहीं जाती और उसे बर्बाद कर दिया जाता है एक तरह से उसके कैरियर को, जैसे हम देख रहे हैं जो प्रेजेंट सूरत हाल है हमारे सामने. इसमें मेरा ख्याल है सबसे बड़ा जो मेन रोल होता है वो मैनेजमेंट का होता है. ठीक है, तो हमारे मेरिट पे आई थिंक सिलेक्शन नहीं होती हमारे कोचेस की, जिनकी वजह से जो हमारे प्लेयर हैं जिनका हक है ऊपर आना और खेलना और परफॉर्म करना, जिनके अंदर टैलेंट होता है, आई थिंक मेरे ख्याल से जो है ना वो मैनेजमेंट को मैं कहूँगा कि वो हमारे पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की जो है ना उनकी वीकनेस है, जिसकी वजह से हमारे प्लेयर जो है वो डेवलप नहीं हो रहे हैं. मेरे नज़दीक जो बेसिक डिफरेंस है वो ये है कि प्लेयर्स को बैकअप नहीं किया जाता. इंडिया की जो है वो प्लेयर्स को बड़ा अच्छा बैकअप करते हैं, लेकिन पाकिस्तान में ये होता है कि प्लेयर्स को जो है 10 साल बाद आप लेके आते हैं, वो ये एक मैच खिला के आप बाहर बिठा देते हैं. क्या कॉन्फिडेंस नहीं दिया जाता प्लेयर्स को. लेकिन जो इंडिया के प्लेयरों ने बड़ा अच्छा कॉन्फिडेंस दिया था, उन्हें खिलाया जाता है, हर लीग्स खिलाई जाती हैं, IPL खिलाया जाता है, उन्हें प्रॉपर जो है तरीके से खिलाया जाता है. तो मेरे नज़र ये है कि प्लेयर को बैकअप करना चाहिए और इसमें मैनेजमेंट का जो है वो बहुत रोल है, बहुत अहम रोल है. देखें जी, मेरे नज़दीक जो बेसिक डिफरेंस है वो ये है कि बीसीसीआई जो है वो एक तो जो मेरिट है उन पर प्लेयर्स को खिलाती है, जो परफॉर्म करता है उनको चांसेस देती है यहाँ पे, जबकि पाकिस्तान जो बोर्ड है वो स्पेशली जो अपनी जो सिफारिशात हैं उनको मद्देनज़र रखते हुए या जो प्लेयर उनके ज़्यादा नज़दीक हैं उनको मद्देनज़र रखते हुए वो उनको खिलाते हैं. तो ये मेरा ख्याल है डिफरेंस है. सर भाई ऐसा है कि मैं ये नहीं कहूँगा कि हम में टैलेंट नहीं है या हमारे प्लेयर्स में टैलेंट नहीं है. हमारे यही प्लेयर्स इंटरनेशनल लेवल पे मुकम्मल नाकाम हो सकते हैं और यही हमारे प्लेयर्स जो हैं वो दूसरी लीग्स में परफॉर्म भी करते हैं. तो ताहिर भाई ने जैसा बोला था कि हमारी कुछ मैनेजमेंट और कुछ माइंड सेटअप कुछ इस तरह का ग्रुप बंदी मैं समझता हूँ कि हो रही है कि जिसकी वजह से हमारे इंटरनेशनल लेवल पे हमेशा अच्छे से अच्छा प्लेयर जो होता है, जो आपके डोमेस्टिक में हो गया, जो लीग्स में हो गया, जो परफॉर्म कर रहा होता है, आपके इंटरनेशनल लेवल पे आके वो नाकाम हो जाता है. तो मैं समझता हूँ कि ये हमारे मैनेजमेंट की भी हो सकती है. Guys, we have seen what Pakistani public and what Pakistani young guys, the grassroots cricketers, thought about the basic difference between PCB and BCCI. As far as my opinion is concerned, मेरे ख्याल से PCB और BCCI में जो पहला फर्क है वो है फाइनेंशियल डिफरेंस. We have to admit this कि BCCI अपने प्लेयर्स का बहुत अच्छे से ख्याल रख रहा है, वो उनके ऊपर वाइजली इन्वेस्ट कर रहा है और वो इन्वेस्टमेंट उनके प्लेयर्स उन्हें वापस दे रहे हैं. अगर आप देखें, इंडिया का कोई क्रिकेटर आपको दुनिया की मुख्तलिफ लीग्स खेलते हुए नहीं नजर आएगा. क्यों? क्योंकि उनके अपने अंदर जो सेटअप है IPL का और उनके जो कॉन्ट्रैक्ट सिस्टम है वो बहुत स्ट्रॉन्ग है. उनके प्लेयर को फिटीक नहीं होता, प्रॉपर रेस्ट मिलता है, प्रॉपर ग्रूमिंग मिलती है. अनदर डिफरेंस, इंडिया ग्रास रूट लेवल पर इन्वेस्टमेंट कर रहा है. स्कूल के टूर्नामेंट्स हो रहे हैं, कॉलेज के टूर्नामेंट्स हो रहे हैं, यूनिवर्सिटीज़ के टूर्नामेंट्स हो रहे हैं,
क्लब क्रिकेट बहुत ज़्यादा मुतहरिक है वहाँ पे, जिसकी वजह से एक यंग एज से प्लेयर डेवलप होना शुरू होता है और जब तक वो इंटरनेशनल टीम में पहुँचता है वो बहुत डेवलप हो चुका होता है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में अगर आप देखें तो स्कूल लेवल पे आपको कोई क्रिकेट नज़र नहीं आएगी, कॉलेज लेवल पे आपको कोई क्रिकेट नज़र नहीं आएगी, यूनिवर्सिटी लेवल पे भी सिर्फ जो है एक फॉर्मेलिटी के तहत कुछ टूर्नामेंट्स होते हैं। सिर्फ वो लोग आगे आ रहे हैं जो प्रॉपर क्लब में खेल रहे हैं और एक क्लब को एक मिडिल क्लास या लोअर मिडिल क्लास का एक इंसान अफोर्ड नहीं कर पाता और जिसकी वजह से बहुत सारे टैलेंटेड लोग पीछे रह जाते हैं। हारिस रऊफ इज़ अ बिग एग्जांपल इन फ्रंट ऑफ अस। अगर लाहौर कलंदर्स ने हारिस रऊफ को ये प्लेटफॉर्म ना दिया होता तो हु वुड हैव थॉट कि हारिस रऊफ पाकिस्तान या दुनियाई क्रिकेट के मंजर पर सामने आ सकते थे। अनदर रीज़न जैसे कि बताया गया कि कोचिंग के ऊपर इन्वेस्टमेंट नहीं है, पाकिस्तान के बैकअप नहीं है, पाकिस्तान का सिलेक्शन क्राइटेरिया ठीक नहीं है जो बीसीसीआई का बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। लेकिन वी होप कि पाकिस्तान क्रिकेट की चीज़ें इंप्रूव होंगी एंड वंस अगेन पाकिस्तान बॉलर्स एज वेल एज बैट्समैन will emerge as toppers of the world. With this belief, signing off Zubair Khalik. Stay tuned with Bat and Ball. Allah Hafiz.